अंडा दे दिया, तो आज आपको चेक कराते हैं। ये देखिए काउंटिंग करते हैं, 1 2 3 4 5 अंडे दे दिए माशाल्लाह से हमारी चुटकी ने। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आपका भाई भी एकदम ठीक है, खैरियत से। तो दोस्तों आज का व्लॉग है जो शुरू करते हैं। लेकिन अगर आप हमारे चैनल पर अभी तक न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल वाले आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको तमाम लेटेस्ट वीडियो बआसानी से मिलती रहे। तो इधर हमने चारा वगैरह डाल दिया, लेकिन जो लाडो को चारा डाला है ये फिर भी बोली जा रही है। क्यों बोली जा रही है? क्योंकि इसका जो चंदू है इधर अहमद के पास है, अहमद के साथ खेल रहा है, मज़े कर रहा है। ये देख ए और इसकी इधर जान पर बनी हुई कि इसको मेरे पास छोड़ दो। देखो क्या ले बोली जा। और इधर ये देखें अम्मी सब्जी रख गई, सब्जी पर आ गई, सब्जी पर अटैक कर दिया। चलो उधर, चलो उधर। दोस्तों इधर माशाल्लाह से हमारी जो चुटकी ने आज 5वां जो एग है, अंडा है, वो दे दिया है। और बोली जा दो तो अंडा दे दिया, तो आज आपको चेक कराते हैं। ये देखिए काउंटिंग करते हैं, 1 2 3 4 5 अंडे दे दिए माशाल्लाह से हमारी चुटकी ने। तकरीबन एक आधे हफ्ते तक ये कुड़क हो जाएगी, फिर इंशाल्लाह हम इसके जो नीचे हैं अंडे अपने सारे, तो फिर जो अंडे हैं हम इसके नीचे रख देंगे सारे के सारे। तो फाइनली हमने इसको इसके पास छोड़ दिया। रानी का अब ठीक है, काफ़ी बेहतर महसूस कर रही। तो इधर देखें हमारे चंदू ने एक जो दूध पिया है, एक थान से नहीं पिया, एक थान वैसे ही एक थान से दूध पी लिया। तो दोस्तों आज एक खुशी की बात ये भी है कि आज आपका भाई है जो न्यू केज है वो लेने जा रहा है। उसमें हम रखेंगे अपनी जो रैबिट है वो नीचे शिफ्ट कर देंगे और ऊपर वाले पोर्शन में मेरा इरादा है डव है जो हमारे पास नहीं है, वो इधर से मिल रहे हैं बासानी, तो वो भी हम लेकर आएंगे, वो ऊपर वाले पोर्शन में रखेंगे। तो चलिए चलते हैं, जो अपना केज है वो लेकर आते हैं। खैरियत से आते हैं। I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it.
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका भाई पहुंच चुका है फाइनली मुदस्सर भाई के पास। तो चलिए हम चलते हैं, जो अपना केज है, जो डरबा है, वो आपको चेक कराते हैं। तो ये देखें मुदस्सर भाई खड़े हुए हैं, इनसे हमने केज लिया है। तो केज जो अंदर पड़ा हुआ है उधर, तो इधर चल के हम जो अपना केज है वो चेक करते हैं और उसकी सफाई वगैरह जो करने वाली डस्टिंग है वो उतारते हैं। तो दोस्तों फाइनली ये देखें, ये जो हमारा केज है ये पड़ा हुआ है, तो ये हमने लेकर जाना मुदस्सर भाई से, क्योंकि बाहर निकाल के ये अच्छी तरह आपको नज़र आएगा। ये देखें माशाल्लाह से दो के जो कैबिन है वो है, तो हम एक बार उठा के बाहर लेके फिर हम वीडियो बनाते हैं। तो दोस्तों फाइनली जो हमने केज है, जो डरबा है, अपना अंदर से बाहर निकाल लिया है। तो इसकी डस्टिंग वगैरह भी कर ली है। तो ये देखें माशाल्लाह से इसका एक ये है, इधर से भी हम जो पानी वगैरह है, जो खाना वगैरह वो रख सकते हैं, और इधर से हम जो अपने बजीज वगैरह, जो भी डव वगैरह जो भी रखना चाहें वो इधर से हम रख के ताला भी लगा सकते हैं। तो ये देखें इसके अंदर एक होल्डर भी लगा हुआ है, सर्दी में अगर सर्दी लगे तो वो हीट अप करने के लिए, हीट करने के लिए तो ये होल्डर लगाया गया कि बल्ब वगैरह लगा कर हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। ये सर्दी से बचा जा सकता है, जानवर को बचाया जा सकता है, पेट को बचाया जा सकता है। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं ये? ऐसा आना यार। और इधर एक नीचे भी लगा है। तो ये देखें 1 2 3 इसके जो है खुलते हैं, दरवाजे लगे हुए 1 2 और ये 3 लगे हुए हैं। इधर से पानी वगैरह रख सकते हैं, इधर से भी हम जो अपने बर्ड्स वगैरह वो अंदर भेज सकते हैं, बाहर निकाल सकते हैं, जो भी मामला है। तो बाकी का व्लॉग है जो हम घर जाके शूट करेंगे। तो दोस्तों फाइनली जो केज है हम घर लेकर आ गए हैं, सफाई वगैरह इसकी कर ली है कंप्लीट। तो अब ये देखें हम इसमें जो अपने रैबिट है वो छोड़ेंगे। रैबिट ये देखें, ये बैठे हुए हैं हमारे जो सेंटीमेंटी है, ये देखें इसके नीचे छुप कर बैठे हुए हैं कि इनको पता नहीं क्या जो डर लग रहा है। इधर जो मैंने केज रख दिया, इधर बैठते थे, पता नहीं क्यों डर के उसके नीचे चले गए। तो इनको हम आज इरादा है तो आज मेरा इरादा है फाइनली हम इनको इसके नीचे शिफ्ट कर देंगे और ऊपर वाले पोर्शन में हम डव रखेंगे। और जो केज है उसमें मेरा इरादा है फिंच वगैरह रखने का। तो फिंच वगैरह अभी नहीं लानी, तकरीबन 1 आधे हफ्ते के बाद लाएंगे, क्योंकि इसकी जो मैंने पेमेंट की है तो उसके बाद मेरे पास पैसे कम से कम बचे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक अपना ख्याल रखें, भाई को दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।